vivaan pilot video. चलो खाना बनाऊंगा। लगता है भूकंप आएगा। क्या है भूकंप? ये तो पायलट है। चलो देखता हूँ। इसके अंदर तो पायलट का बटन तक नहीं है। वाह, मैं ये तो कमाल है। ये क्या है? मैं तो एकदम पायलट जैसा लग गया। मेरा सपना पूरा हो गया। बात क्या है? ये पायलट हो गया। मेरा सपना सही में पूरा हो गया है। हाँ, थैंक यू। पर पीठ को जाने वाला तो है। इसे खुजा दिया, इसे खुजा दिया। लो हो गया ठीक। बनते म्यूट हो गया। चलो गेट के बाहर देखता हूँ। क्या? इसने तो मेरी बहन बजा दी। पर कोई बात नहीं, विमान आजा, मैं ये चले आए। पायलट तोड़ लिया, अंदर घुस गया। योगा हाँ, क्या हुआ? पायलट की जगह नहीं। स्टॉप। इसका तो टेलीफोन का है। हेलो, I want to remote yeah पुलिस की एयरपोर्ट है। क्या हुआ? हमारा एयरपोर्ट चोरी मत कर। तुझे ना चोरी करना नहीं पड़ी है। हमारा एयरपोर्ट है। टेंगा आगे से चोरी मत करना। कुछ छुट्टी बना के गया। आ गया है फ्लाइट। मैं घुसूंगा।
इसका फोन निकाल के फेंक रहे। वो गेट पे ताला लगा दो। बहुत अच्छा है। गुड नाइट। मजेदार चेयर हो गई है। F1 वेट लग रहा है इसका। किसान लगता है एक और रहेगा एयरपोर्ट। बैंड बज गए। वीडियो देखने के लिए लाइक से सब्सक्राइब जरूर कर देना, क्योंकि विवान होता है उस पे YouTube पे और वाई टिकट्स पे बिल्कुल नहीं। तो अब ना मेरे 10 सब्सक्राइबर हो गए हैं, इसलिए विवान एरोप्लेन वीडियो आया था, विवान पायलट वीडियो। तो नेक्स्ट वीडियो के लिए तब तक के लिए बाय।